भैया ये फर्स्ट रैपिड है। इस रैपिड का नाम है वेलकम टू शिवपुरी। इस रैपिड का ग्रेड है 150 ग्रेड का रैपिड है। आगे 4 ग्रेड तक का रैपिड आएगा। तो रैपिड में बिल्कुल शोर नहीं करेंगे, हल्ला नहीं करना है, पैर अच्छे से फंसा के रखना है। ओके, चलिए पेडल फॉरवर्ड, कम ऑन, चलाओ एक साथ। भाई लोग, अगर इतना आप हल्ला करोगे तो मैं क्या बताऊं, क्या बोलूं, बताओ। हा? मैंने एक ही चीज बोला है कि रैपिड जब तक समाप्त नहीं होता है आप लोग कीप क्वाइट रहना है एकदम। चलो फॉरवर्ड, कम ऑन, पावर से लगाओ। ओके, रिलैक्स, स्टॉप। Look here guys, look here. 3 टाइम गंगे मैया की बहुत बढ़िया।